कलश है और इंसानियत घर की तिजोरी, मधुर बानी घर की धन दौलत है और शांति घर की महालक्ष्मी। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आपण मन समस्त को मो तरफ नमस्कार। आशा करुछि आपण माने समस्ते भलरे थिबे, मु भी भलरे अछि। चलंतु वीडियो स्टार्ट करबा। किंतु वीडियो स्टार्ट करबा पूर्वरु आपण मन के भीतर केही जदी आज मो चैनल ले नुआ थांती ताले प्लीज प्रथम मो चैनल टी को सब्सक्राइब कर दियंतु। पाखरे थिबा बेल आइकन को क्लिक करंतु, जहा फଳରେ मो नुआ नुआ वीडियो रो नोटिफिकेशन आपण मन को पाखरे खूब शीघ्र पहुंची जिवो। चलंतु वीडियो स्टार्ट करबा। आज हमर वीडियो रे रहिबो जे बहुत दिन रो रिक्वेस्ट रो वीडियो, जोटा कि से व्यूअर्स जने मते बहुत दिन रो रिक्वेस्ट करथिले जे तांकर पिलांकर बदे देखिथिबे राति रे सोइला टाइम रे पिला माने दांत रगड़ी थानी, जोटा कड़मड़ करथानी। ताले चलंतु आज से विषय रे हमें किछि जानिबा आ ताकू केमती घरोई उपाय रे हमें दूर करि परिबा तार किछटा उपाय देखिबा। चल। लोक माने साधारणतः क्रोध किंबा चापरे दांत रगड़ती, जहा भविष्यत रे एक प्रमुख रोगर रूप नहीं पारे। किंतु एहा व्यतीत दांत को सठिक भाव में सफा न करिबा एवं पेटरे कुर्मी मध्य एक कारण। पेटरे कुर्मी सृष्टि हेतु किछि पिला दांत रगड़िबारे लागंती। बेले बेले पिला माने मध्य दांतरे थिबा मोइला हेतु दांत रगड़िबारे लागंती। एही समस्या साधारणतः राति रे सोइबा समय रे देखा जाए। ताहले चलंतु एबे जानिबा दांत रगड़िबा दूर करिवार घरोई उपाय। फास्ट उपाय रे नीम पत्र रस बाहर करी 2 ରୁ 4 दिन सकाळे 5 ग्राम रस पीवा द्वारा दांतरे पोक शेष हुए एवं दांत रगड़िबा समस्या दूर हुए। सेकेंड रे सोरिष तेल को लुण सहित मिसाई दांतरे घसंतु। एहा करिबा द्वारा दांत रगड़िबा अभ्यास शेष हुए। थर्ड रे 2टी टमाटो नियंतु, ताहार रस बाहर कर दियंतु। एबे सही रस रे किछि गोलमरीच गुंड एवं किछि सैंधव्य लवण मिसांतु। एहाकू प्रतिदिन सकाळे खाली पेटरे पियंतु। पीवा द्वारा आपणकर दांत रगड़िबा समस्याटी संपूर्ण रूप से दूर हो जिवो। 4 रे आपण माने जुआणी रे सैंधव्य लवण मिसांतु एवं एहाकू राति रे सोइबा समय रे खांतु। खाइले आपण मानकर दांतर जेकोसी समस्या दूर हेबो। 5 रे आपण माने हळदी और सोरिष तेल को भल भाव में मिसई नियंतु। एबे एहाकू दांतरे घसंतु। एहा दांतर समस्या दूर करिबा पई बहुत सहाय्य करे। 6 उपाय रे आपण माने बण तुलसी रो चटनी बनेकी खांतु। देखिबे आपणकर दांत रगड़िबा समस्याटी चली जिवो। नेक्स्ट उपाय रे आपण माने आलू पत्र रो रस बाहर करंतु एवं एई रस को खांतु। देखिबे आपणकर दांत रगड़िबा समस्या पूरा पूरी चली जिवो। लास्ट उपाय कमला पाउडर, जोटा कि आपण मानकु आयुर्वेदिक स्टोर रे मिली जिवो। आपण माने एई चूर्ण को आनंतु एवं खांतु। देखिबे आपणकर दांत रगड़िबा समस्याटी संपूर्ण रूप से चली जिवो। किंतु आपण माने मने रखंतु आमर दांत रगड़िबा समस्याटी केवल पेटर कुर्मी पई होई थाए। तेणु आपण माने एही सब उपाय गुडी को अवलंबन करंतु एवं आपणकर दांत रगड़िबा समस्या को संपूर्ण रूप से दूरेई दियंतु। आशा करुछि आपण मानक पई वीडियोटी बहुत हेल्पफुल हेतिबो। आ जो व्यूअर्स जनकर रिक्वेस्ट थिला तांकर प्रॉब्लम रो सॉल्यूशन टी पाई जाइथिबे। ताले मु रहूची पुनी देखाबो नेक्स्ट वीडियो रे। किंतु आपण माने प्लीज लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करबा को भूलिबे। ताले रहूची।